पूरी दुनिया में एक वीडियो लगातार वायरल हो रहा है जिसमें ब्रिटिश सैनिक ब्रिटेन के नेता प्रतिपक्ष और लेबर पार्टी के नेता जेरेमी कॉर्बिन के पोस्टर पर फायरिंग करते दिख रहे हैं। इस वीडियो के वायरल होते ही विवाद छिड़ गया। ब्रिगेडियर निक पेरी ने बताया कि संभवतः 16 एयर असॉल्ट ब्रिगेड के अफगानिस्तान में तैनात सैनिकों ने ये वीडियो शूट किया है। मामले की जांच पूरी की जाएगी। Well, the video shows totally unacceptable behaviour and a serious error of judgment that falls far below the behaviour that we expect of our soldiers in the brigade. The Army is conducting a full investigation and obviously taking this extremely seriously, and we want to get to the bottom of what happened. वीडियो में यूनिफॉर्म पहने 4 ब्रिटिश पैराट्रूपर्स कॉर्बिन के बड़े पोस्टर पर निशाना लगाने का अभ्यास करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेबर पार्टी ने सैनिकों के इस आचरण को चेताने वाला करार दिया है, लेकिन साथ ही विश्वास जताया है कि रक्षा मंत्रालय इसकी जांच करेगा। हालांकि ये साफ नहीं हो सका है कि ये वीडियो कब का है। ये वीडियो ऐसे समय में सामने आया है जब कॉर्बिन और ब्रिटिश प्रधानमंत्री थेरेसा के बीच ब्रेक्जिट मुद्दे पर गतिरोध तोड़ने के लिए वार्ता होनी थी।